بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن مجيد میں ایمانیات کے بعد نظریہ توحید کے بعد اللہ کی وحدانیت کہ اللہ یکتا ہے اپنی ذات میں اور اپنی صفات میں وہ قادر مطلق ہے وہ پوری دنیا کے اندر متصرف ہے سارا تصرف اسی کا چلتا ہے جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے جو نہ چاہے وہ کبھی ہوگا نہیں بندے چاہیں کچھ ہو نہیں سکتا وہ چاہیں کہ نہ ہو تو پھر بندہ چاہیں کہ ہو جائے کبھی بھی نہیں ہوگا اور اگر وہ چاہیں کہ ہو جائے تو پھر بندہ اس کو روک بھی نہیں سکتا تو اس عقیدہ کے بعد اور اس نظریے کے بعد اللہ پاک نے بنیادی طور پر پھر نماز کو انسانوں پہ فرض قرار دیا ہے کہ عقیدہ اور ایمان جب انسان کا پختہ ہو اس کے بعد نماز ہے نماز جتنے عاقل بالغ مسلمان ہے وہ سب اس کے مکلف ہے نماز میں کوئی فرق نہیں ہے امیر ہو غریب ہو فقیر ہو مسکین ہو اور معذور ہو اور یہاں تک کہ بے ہوش نہ ہو چت لیٹا ہوا ہو کھڑے ہو کر کے نماز پڑھنا ہوگا کھڑے ہو کر کے نہیں تو بیٹھ کر کے نہیں پڑھ سکتا تو پھر لیٹ کر کے اور لیٹ کر کے اس کے پاؤں قبلے کی طرف کر دیں گے اور سر اس کا مشرق کی طرف ہوگا اس طرح بہتر یہ ہے اور اگر یہ بھی نہ کر سکے تو جس طرح جس کروٹ میں بھی وہ لیٹا ہوا ہے اسی کروٹ پر وہ نماز پڑھ سکتا ہے غرض یہ ہے کہ نماز تو کسی صورت میں بھی معاف نہیں ہے وہ اس کے لیے کوئی نصاب بھی مقرر نہیں ہے کوئی مالیت بھی اس کے لیے مقرر نہیں ہے کہ اتنا مال اگر کسی کے پاس ہو تو پھر وہ نماز پڑھے گا نماز اس پر واجب ہے اور اگر اتنی مالیت اس کے پاس نہیں ہے اس قسم کا مسئلہ نہیں ہے نماز کے بعد پھر زکوٰۃ ہی ہے نماز کا تعلق انسان کے بدن سے ہے اور زکوٰۃ کا تعلق انسان کے مال سے ہے نماز میں بھی اللہ تعالیٰ کی شان جلالیت ہے اپنی شان جلال دکھا رہا اور قہر دکھا رہا ہے اور نماز میں اللہ تعالیٰ وہ اپنا یہ ہے کہ آرڈر جاری کر رہا ہے یعنی آپ دیکھیں کہ نماز میں اس سے بڑھ کر کے انسان کے لیے کیا ذلت ہو سکتی ہے آپ لانڈی کی طرف رخ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے اپنے اختیار سے اور یہ ہے کہ اسی طرح اپنے علاقے خیبر پختون کی طرف رخ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے چاہے بڑا ہے یا چھوٹا ہے ہر بندے کو قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا ہوگا پھر نماز کے اندر پھر یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ میں ہاتھ اٹھائیں گے ہاتھ اٹھا کر کے آپ اس بات کا اعتراف کریں گے کہ اللہ میرے ہاتھ خالی ہے میں خالی ہاتھ اب میرے ہاتھ میں کوئی پیسے بھی نہیں ہے چیک نہیں ہے کسی قسم کی دنیا کا کوئی مال نہیں ہے یہ سب کچھ میں تلاشی دے کر کے جیسے پولیس والے حضرات آتے ہیں تو ہم لوگ ہاتھ اس طرح کرتے ہیں تلاشی لیتے ہیں وہ ماشاءاللہ اگر کسی کی جیب میں چرس ہو تو ٹھیک ہے نہ ہو اور ہیروئن کی پوڑی ہو تو ہو نہ ہو تو پولیس والے خود بخود ڈال دیتے ہیں اور اس کو پکڑ لیتے ہیں کہ یہ مجرم قسم کا آدمی مجرم انہوں نے پکڑ لیا
बहरहाल जैसे कि तलाशी देते हैं, ये जो तकबीर तहरीमा है हमारा, जो हम लोग कहते हैं कि तकबीर तहरीमा, तहरीमा का माना किसी चीज़ को हराम करार देना। जब मैं हाथ उठा करके तकबीर कानून तक हाथों को ले जाता हूँ तो ये मैं अल्लाह से वादा कर रहा हूँ और अल्लाह को तलाशी दे रहा हूँ, फरिश्तों को तलाशी दे रहा हूँ कि हर्रम तो कुल शैन अला नफसी मिन उमूरी दुनिया फिस सलाते, नमाज के अंदर सारी चीज़ें मुझ पर हराम है। अब खा भी नहीं सकता, पी भी नहीं सकता, दौड़ भी नहीं सकता, बातें भी नहीं कर सकता, दुनिया की कोई बात कर भी नहीं सकता, और यह है कि मुझे इख्तियार नहीं है। अपने आप को खुजलाना भी ठीक नहीं है, ज़्यादा खुजलाना भी ठीक नहीं। बड़ी मुश्किल से अगर आदमी रुकू में चला गया, सजदे में चला गया, और उसकी कमीज उसकी सुरीन में अगर फंस गई, कमीज अगर सुरीन में फंस गई, तो वो भी दो उंगलियों से उस कमीज को खींच करके उसको निकालेंगे। शरीयत इसकी इजाज़त देती है कमीज़ को। ज़ाहिर है कि उस कमीज़ को अगर वो इस तरीके पर छोड़ेंगे तो पीछे वाले तो कहेंगे नमाज़ पढ़ेंगे, या ये कि उस मंज़र को देखेंगे। इस वजह से शरीयत ने इस मजबूरी के तहत ये, और शदीद खुजलावा हो और शदीद जिस्म के अंदर अगर ख़ारिश हो तो इसकी इजाज़त दी है। बाकी जैसे कि हम लोग अल्लाह का वाला करें खेलते रहते नमाज में, शरण इसकी इजाज़त नहीं है, शरण इसकी इजाज़त नहीं है। अब अल्लाह की शान जलाल को आप देखें कि उस जलाल में आप अब आ गए और एक ही सफ में सरकार है, प्रॉपर्टी जायदाद का मालिक है वो भी सफ़ में बराबर, ग़ुलाम उसके खड़ा है वो भी उसके बराबर। ये नहीं होगा कि मैं आका हूँ, मैं अफसर हूँ और तू मेरा मुलाजिम है, तू ज़रा पीछे खड़ा हो इस सफ़ के अंदर और मैं इस सफ़ में आगे खड़ा होता हूँ। नहीं नहीं, इस तरीके पर नहीं होगा, इस तरीके पर नहीं होगा। इबादत के अंदर ये इम्तियाजी शान नहीं होगी, इबादत के अंदर ये इम्तियाजी शान नहीं होगी। इबादत के अंदर भी होगा कि नबी भी उस सफ़ में खड़ा होना पड़ेगा उसको, जैसे कि कई दफ़ा अबू बकर के पीछे नमाज पढ़ी, बल्कि अब्दुर्रहमान बिन औफ़ के, अबू बकर के यहाँ नमाज पढ़ी तो उसके पहलू में आकर के खड़े हो गए, हज़रत अबू बकर के पहलू में आकर के खड़े हो गए। बाकी हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ के पीछे जो आपने नमाज पढ़ी है वो पीछे खड़े होकर के आम सफ़ के अंदर सबको सुभान अल्लाह। तो इसमें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी उसी सफ़ में खड़ा होगा। लेकिन अल्लाह की शान जलाल आप देखें, हाथ उठाओ जी, उठाया, हाथ बांधो जी, इससे बढ़कर के जिल्लत कौन सी हो सकती है। रुकू में जाओ तो रुकू की जो शक्ल और सूरत है वो कौन सी सूरत है, वो जानवरों की शक्ल तो है, घोड़ा भी तो इसी तरह होता है कि आप उस पर सवार होते हैं, गधे पर भी इसी तरीके पर सवार करते हैं, सवारी के जो जानवर होते हैं वो इसी तरह बिल्कुल वो जानवर जैसी शक्ल रुकू में बनाते हैं, फिर उठो और फिर उसके बाद वापस सजदे में जाओ, सजदे के अंदर जाओ और सजदे के अंदर पेशानी को ज़मीन पर रगड़ रहे, इससे बड़ी जिल्लत क्या है, इससे बड़ी जिल्लत कायनात के अंदर तो कुछ भी नहीं है। इसलिए वो दिखाता है कि वो कादर मुतलक है, वो मुतकब्बिर है, तू मुतवाज़े है, दिखाना उसको आपकी पोजीशन कि आर्डर मेरा चलेगा, तू बड़ा है लेकिन मेरे सामने तू क्या बड़ा है, मैंने ही तो आपको पैदा कर दिया, मैं आपके रगो रेशे से भी वाकिफ हूँ, सजदे में पेशानी रगड़, सजदे में भी आप ये कि मट्टी पर आपको यह कि मट्टी भी आपको यह कि सजदा करना होगा। कभी इस तरीके पर भी हुआ कि मस्जिद नबवी के अंदर बारिश हो गई, मस्जिद कच्ची थी, इस किस्म की कालीनें बिछी हुई नहीं थी जैसे कि आप कालीने, हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई और सहाबी कहता है कि जब नमाज से निकला मैंने देखा पेशानी मुबारक पर कीचड़ लगे हुए, नाक मुबारक पर भी लगे हुए, पेशानी मुबारक पर भी कीचड़ लगा हुआ है, और इसी तरीके पर यह कि नाक मुबारक पर अला जबहती ही वाला अरनबती ही, जब ये पेशानी है, अरनब नाक का ये बांसा है, नाक के इस बांसे पर भी इस पे भी कीचड़ लगा हुआ था। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज, इसमें सब के सब बराबर होंगे। रुकू देखे, क़याम देखे, किरात देखे, रुकू देखे, सजदे देखे, और इस तरह दाएं बाएं घूमने की इजाज़त भी नहीं है। अगर आपने मुड़कर के पीछे देखा और 46-47 ग्रेड अगर किबले की जानिब से आप हट गए तो नमाज फासिद हो जाएगी। 45 ग्रेड तक इसकी इजाज़त है, इससे ज़्यादा अगर आपने किया तो अब ये जलाल है उसकी, वो कादिर मुतलक है। नबी को भी इसी तरह उसका हुक्म है कि हाथ बांध करके खड़े हो जाओ, अबू बकर उमर उस्मान को गौस को और अब्दाल को कुतुब को शुहदा को, आपकी समझ में आए या ना आए इस तरह आपको करना होगा, ये उसकी शान जलाली है। जहाँ तक मसला है
उसके साथ ज़कात का, ज़कात को कुरान पाक ने नमाज के साथ 32 जगहों में नकल किया है। नमाज के साथ ज़कात का 32 जगहों में अल्लाह ने नकल किया। इस वजह से उलमा मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन इनको कहते हैं, ज़कात को और नमाज को दोनों को कहते हैं कि तौअमैन, ये दोनों जुड़वे हैं, जुड़वे हैं। कभी इस तरह होता है कि एक ही शिफ्ट में एक ही मर्तबा बाज़ माएँ हमारी दो बच्चे जन्म भी देती है, तीन भी जन्म देती है। पाकिस्तान में 7 तक भी आया है मसला, खैरुल कुरून में ऐसा कोई मसला नहीं था, लेकिन 5 तक बच्चे भी हो गए और 7 तक बच्चे भी, 7 बच्चे भी ख्वातीन हैं। तो दो जुड़वे जब बच्चे पैदा होते हैं, अरब लोगों को कहते हैं तौअमैन, नमाज और ज़कात ये दोनों के दोनों तौअमैन हैं, नमाज और ज़कात ये दोनों के दोनों तौअमैन हैं, दोनों के दोनों जुड़वे हैं। नमाज एक फरीज़ा है, वो फरीज़े बदनिया है, और ज़कात फरीज़े मालिया है। नमाज मुझे पढ़नी है और नमाज फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, हज साहिब निसाब पर फ़र्ज़ है, रोज़े भी उस पर फ़र्ज़ है, और ये तीन चीज़ें इस किस्म की है, इनको छोड़ना नहीं है। कर्ज फ़र्ज़ मर्ज, कर्ज फ़र्ज़ मर्ज, मर्ज को छोड़ा तो ये मामूली, अगर इब्तिदा में कैंसर लगी है, शुगर लगी है, तो फिर इब्तिदा में तो, लेकिन आपने उसको छोड़ दिया, उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी, तो ये मर्ज ले जा करके ये बीमारी आपके लिए मोहलिक साबित होगी। मर्ज़ को छोड़ना नहीं है, उसका इलाज करना है, और कर्ज़ को छोड़ना नहीं है, वरना यह कि तुम्हारी इज़्ज़त आबरू रेजी भी होगी। कर्ज़ा किसी का आपने हक दबाया हुआ है तो वो आपको बेइज्जत नहीं करेगा तो क्या करेगा? मजलिस के अंदर लोग बैठे हुए हैं, एक बद्दू आ गया, बद्दू बद्दू होते हैं, देहाती आ गया, अनपढ़ किस्म का आदमी, उसने कहा कि मोहम्मद आपने मुझसे ऊँट लिया था, ख़रीद करके अब वो ऊँट नहीं दे रहे। उसने वो ऊँच नीच सुनाया हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सहाबा ने इरादा किया कि उसकी खबर ले लें, तो हज़रत ने फरमाया कसूर हमारा है और आप उसकी खबर ले रहे, हक तो उसका है। इतने अकीदत मंद हैं आप कि भाई कसूर तो हमारा है कि हमने बर वक्त उसको, इसलिए बर वक्त उसको अदा नहीं किया। वो कह रहा है दाऊ फ़ैन साहिबिल हक के मकालन, छोड़ दो उसको, जिसका हक होता है वो कह सकता है, वो सुना सकता है। दूसरे मौके पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मतलुल गनी, मतलुल गनी युहिल्लु इर्ज़हु व उकूबतहु, जो आदमी किसी का कर्ज़ा नहीं देता, अगर वो माँ बहन की गालियाँ उसको सुना देता है, उसकी इज्जत आबरू रिजी करता है, ठीक करता है, ठीक करता है, आप उसके पैसे दबा रहे, उसको हक नहीं दे रहे। और काजी पकड़ करके अगर कोई किसी का हक नहीं देता, काजी उसको कैद में रखता है, युहिल्लु उकूबतहु, इसको सजा देना, इसकी गिरफ्त करना और इसकी पिटाई करना, ये जायज़ है, आप क्यों उसका हक ले रहे? तो सहाबा को कहा कि भाई हमने इसे ऊँट ख़रीदा है, अब जा करके ऊँटों में देखो, अगर वो राज़ी होता है, पैसे पे हमने ख़रीदा है, पैसे कोशिश करके इसको दे दो, नहीं तो उसके ऊँट ऊँट से भी अच्छा सा ऊँट उसको दे दो, मैंने जो उनसे ख़रीदा है। चुनांचे वो ऊँट एक बेहतरीन किस्म का ऊँट उनको दे दा, बेहतरीन किस्म का ऊँट उसको बदले में दे दिया। फरमाए इन अहसनकुम, फरमाए कि इन अहसनकुम, के अहसनकुम खजान, तुम लोगों में बेहतरीन अदा करने वाला यही है कि जो अपने साथियों को बेहतरीन किस्म का माल दे दे। देखिए उसका ऊँट जो मैंने ख़रीदा था वो कम कीमत का था, अब उससे हम ज़्यादा कीमत दे रहे, कीमत वाली चीज़ दे रहे। मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि कर्ज़ को भी नहीं छोड़ना है, मर्ज को भी नहीं छोड़ना, फ़र्ज़ को भी नहीं छोड़ना। मर्ज़ को छोड़ा बीमारी खुद ब खुद बढ़ जाएगी, आपको हलाक करेगी। कर्ज़ को छोड़ोगे तो जिसका हकदार, जिसका हक है कर्ज़ ख्वा का, वो आपको बेइज्जत करेगा। फ़र्ज़ को छोड़ोगे तो आसमान से जूते पड़ेंगे। कर्ज़ फ़र्ज़ और मर्ज़ ये छोड़ने की चीज़ें नहीं है। नमाज पढ़ करके मैं किसी पर कोई एहसान नहीं कर रहा, वो मुझे पढ़ना है। ज़कात दे करके आपका एहसान नहीं है, ज़कात देकर के आपका एहसान नहीं है, ठीक है, अच्छी बात है कि वो आपका शुक्रिया अदा करे, उसको भी तरगीब है फ़कीर को, लेकिन ये एक फरीज़ा है, उसका एहसान आप क्या जतलाएँगे? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुबतिलू सदक़ातकुम बिल मन्नि वल अज़ा कल्लज़ी युन्फ़िकु माला
كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. لاکھوں روپے کا آپ نے صدقہ کیا, فقیر کو دے دیا آپ نے, کل پرسوں کا اے میرے ٹکڑوں پر تو آپ پلتے ہیں, میں ہی آپ کو چلا رہا ہوں, یاد رکھ فلان ٹائم پہ ہم نے آپ کو اتنا دیا, یاد رکھ فلان ٹائم پہ ہم نے, اگر ہم اپنا ہاتھ بند کر لے تو تو بھوک سے مر. واہ, پہلے تو سوچ کہ تو خود کھانے والا ہے یا کھلانے والا ہے, سمجھے, تو ماشاءاللہ کھلانے والا بن گیا. اگر تو کھلانے والی ذات تیری ہوتی نا تو تجھے موت نہیں آتی, تو خود کھانے والوں میں سے, کتے بھی کھا رہے اسی کی بارگاہ سے کھا رہے ہیں, درندے بھی اسی سے کھا رہے ہیں, پرندے بھی اسی سے کھا, اور کوئی زیادہ کھاتا ہے کوئی کم کھاتا ہے, کوئی طاقتور ہے کوئی کم ہے, آپ کے پاس تھوڑے سے پیسے زیادہ آ گئے, آپ کے پاس تھوڑے سے زیادہ آ گئے, اور ظالم تو اب رزاق اور رازق ہونے کی کوشش کر رہا, ہم آپ کو کھلا رہے, ہم آپ کو کھلا رہے ہیں, اور تو ظاہر میں کھلا رہا ہے, تو کھلانے والا نہیں ہوتا, تو خود کھانے والا ہے, سمجھے, کھلانے والا وہ ہے کہ جس کو کبھی موت نہیں آئے گی, کھانے والے مرتے رہیں گے, کھانے والے جتنے ہیں وہ مرتے رہیں گے ایک ایک ہو کر کے, کھلانے والے کو موت نہیں آتی. چنانچہ قرآن نے ساتویں پارے میں فرمایا یطعم ولا یطعم, وہ کھلاتا ہے اس کو کھلایا نہیں جاتا, سبحان اللہ. کھلانے والے جتنے بھی ہیں وہ سارے کے سارے, ان میں سے کوئی بھی رب نہیں ہے, کھانے والے, وہ 1,25,000 انبیاء وہ خود کھانے والے ہیں, غوث, ابدال, کتب, شہداء, صالحین, جو رب کے دسترخوان پہ کھاتے ہیں, اللہ نے جو دسترخوان بچھایا ہے, نبی خود کھانے والا ہے, نبی خود کھانے والے ہیں, اور سب اس دنیا سے چلے گئے, کھلانے والا وہی ہے کہ اس کو موت نہیں آتی, کھلانے والے کو موت نہیں آتی, کھانے والے جتنے بھی تھے. چنانچہ عیسائی لوگ کیا کرتے ہیں, عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کو معبود سمجھتے, بعض فرقے عیسائی کے, سب عیسائی نہیں ہے, بعض فرقے عیسیٰ علیہ السلام کو معبود معبود سمجھتے, اور ان کی والدہ طیبہ طاہرہ حضرت مریم, حضرت مریم کو بھی وہ معبود سمجھتے. تو قرآن کہتا ہے کہ کانا یا کلان الطعام, ارے یہ خود کھاتے ہیں, عیسیٰ بھی کھا رہا ہے اس کی ماں بھی کھاتی ہے, وہ کھانے والے کبھی معبود نہیں ہو سکتا. انظر کیف نبین لہم الآیات, سوچو تو صحیح ہم کیسے ان کو سمجھاتے ہیں, ہمارے سمجھانے کا انداز دیکھو, وہ مریم تو کھا رہی ہے, عیسیٰ علیہ السلام تو کھا رہا ہے, اور تمہارا دماغ خراب ہے, تم بھی کھا رہے ہو اس کے دسترخوان پہ, یہ نبی ہے اور وہ نبی کی ماں ہے, وہ بھی کھا رہے ہیں اور آپ ان کو معبود بنا رہے ہیں. نبی کے اختیار میں کیا ہے, وہ خود, اللہ تعالیٰ عربوں کو جزائے خیر دے. آپ نے دیکھا جب آپ مزار کے سامنے جا کر کے اے رسول پاک میری یہ حاجت پوری کر لے, اے نبی میری ضرورت پوری کر لے, اے نبی میں قرض دار ہوں, تو سمجھدار عرب وہ دے مارتا ہے آپ کو تھپڑ, اور رخ اپنا قبلے کی طرف کر, تیرا دماغ خراب ہے, محمد خود خدا سے مانگتا تھا, تو محمد سے مانگتا ہے, واہ واہ ماشاء اللہ, بڑی اچھی بات ہے, بڑی اچھی بات ہے کہ وہ خود خدا سے مانگتا تھا, وہ راتوں کو اٹھ کر کے رویا کرتا تھا, اور تو اس سے مانگتا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ہمارے عجمی لوگوں کے نا کچھ ہمارا عقیدہ کچا بھی ہوتا ہے, کچا کچا کچا, یہ کچا, عرب عربوں میں اللہ پاک نے کمزوریاں, ہر انسان کے اندر کوتاہیاں, ہر انسان کی خامیاں ہیں, لیکن اللہ پاک نے بعض چیزیں عجیب رکھی ہیں. حضرت اقدس مولانا مکی صاحب جو حرم میں درس دیتا ہے, وہ کہتا ہے کہ ایک داڑھی منڈا آدمی آ گیا, وہ حرم کے دروازے سے داخل ہو کر کے ایسا ماتم کر رہا تھا, ایسے رو رہا تھا, ایسے رو رہا تھا, لوگ دیکھ رہے ہیں یہ کیا ہے, چیخ رہے, چلا رہے ہیں, اور جا کر کے جیسے کعبۃ اللہ کے طواف کر کے روتے رہے, اور پھر اس کے بعد جا کر کے مقام ابراہیم پر دو رکعت اس نے پڑھ لیں, دو رکعت پڑھنے کے بعد دعا کی, دعا کرنے کے بعد لا الہ الا محمد رسول اللہ, وہ ہنسنا شروع کیا, اس کے ساتھ کوئی دوسرا بندہ آ گیا, ہنس رہا ہے, کہکے لگا رہا ہے, ارے یار ابھی تو دو منٹ پہلے, پانچ منٹ پہلے آپ تو اتنا ماتم کر رہے تھے, اتنا ماتم کر رہے, رو رہے تھے کہ آپ نے حرم شریف کو سر پہ اٹھایا ہوا تھا, اور ابھی آپ ہنس رہے ہیں. ساتھیوں نے پوچھا کہ پانچ منٹ پہلے تو آپ ماتم کر رہے تھے, آپ نے حرم میں جو شور مچایا, اور ابھی آپ یہ کہنے لگے, بہت بڑی مصیبتیں مجھ پہ آئی ہوئی ہے, گھر پہ بڑی بڑی مصیبتیں, اس کی درگاہ پہ آ گیا, اس کی بارگاہ پہ, الحمدللہ مسئلہ میرا حل ہو گیا,
अरे आपने तो सिर्फ दुआ की, आपने तो सिर्फ दुआ की, कैसा नजरिया उसका? कहते मसला मेरा हल हो गया। तो कहने वाले ने कहा कि आपको पता क्या कि क्या हल हो गया, तूने तो सिर्फ दुआ की ना। तू कहते इतनी परेशानियां, इतनी मुसीबतें और इतने टेंशन है, घर में इस किस्म का मसला है, मैं आया हूं, मैंने दुआ की, कबूल होगी। आपको कैसे पता कबूल हो? उसने कहा हटो यहां से बदबख्त इंसान, थप्पड़ मारूंगा तेरे मुंह पे, तुझे पता चलेगा। तेरे जैसे बेगैरत और बखील के दरवाजे पे नहीं आए, उस सखी के दरवाजे पे मैं आया। यानी अरबों का अकीदा आप देखिए ना, उसका नजरिया भी देखे ना कि वो किस तरह के। कह रहे तेरे जैसे कमीने के दरवाजे पे तो नहीं आया कि तू कहते कि इंसान थोड़ा ही है कि उसके दरवाजे पे कि मानेगा नहीं मानेगा। मेरा इतना अकीदा है, मेरा ईमान है, जो मेरे नबी ने मुझे नजरिया दिया, हम अपने रब के बारे में बदगुमानी नहीं करते। वो सखी है, कर लिया मेरा काम। जब इस किस्म का नजरिया होता है तो फिर सब कुछ होता है। मैं अर्ज कर रहा था कि ज़कात भी एक फरीजा है। नमाज जब हम पढ़ते हैं तो अल्लाह पर एहसान नहीं है, बंदों में से किसी पर एहसान नहीं है। ये फ़कीर को जो आप दे रहे हैं ना, ये फ़कीर पर आपका एहसान नहीं, अच्छी बात है, लेकिन ये फ़कीर अल्लाह का कायम मकाम है। सुभान अल्लाह, किताबों में जो मैंने पढ़ा है वो ये, दो बंदे को अल्लाह ने अपने कायम मकाम करार दिया। अनबिया तो अनबिया है, लेकिन उसके बाद अपने बुज़ुर्ग जो हमारे लिखते हैं कि दो बंदे बड़े ऊँचे मकाम के हैं, दो बंदे बड़े। एक जो होता है वो मुफ्ती, मुफ्ती जो किसी मसले को लिख करके शागिर्द उसको दिखाते हैं किसी मसले को, फिर मुफ्ती लिखता है कि अल जवाब सहीउन, मुफ्ती निज़ामुद्दीन, मौलाना सलीमुल्लाह खान, मुफ्ती तकी साहब जो दस्तखत कर दें। कहते हैं ये दस्तखत इनका नहीं होता, ये अल्लाह की जान, अल्लाह के कायम मकाम बन करके दस्तखत करते। देखा, मुफ्ती को आप तो मुफ्त समझते हैं, लेकिन मुफ्त मुफ्ती नहीं होता, वो बड़ा कीमती होता है। मुफ्ती महमूद जब खुजदार में आ रहे थे, मुझे याद है, ये अल्लाह आपका भला करे, यानी 70-72 की बात है, मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह खुजदार में आए, लोग पूरे के पूरे दौड़ लगा रहे थे, दौड़ लगा, मुफ्ती महमूद जिंदाबाद, मुफ्ती महमूद जिंदाबाद, मुफ्ती महमूद जिंदाबाद। तो मेरी वालिदे ने कहा कि बेटा ये मुफ्ती क्या होता है? मैंने कहा अम्मा जी जब इसकी हुकूमत आ जाएगी ना, ये सब कुछ मुफ्त में दे देगा। बेटा ये मुफ्ती क्या होता है? मैंने कहा अम्मा जी ये जब इसकी हुकूमत आएगी, ये बड़ा मौलवी है, इसकी हुकूमत आएगी सब कुछ मुफ्त में बांट देगा, तकसीम करेगा सब कुछ। तो अम्मा जी ने कहा खुदा करे, बल्कि उस भुट्टो की हुकूमत थी, तो अम्मा जी ने कहा खुदा करे भुट्टो आगे पीछे हो जाए, अल्लाह इसको लाए, ये मुफ्त में देगा? मैंने कहा सब कुछ मुफ्त में दे। मैंने कहा अम्मा जी ये सब कुछ है ना मुफ्त में दे देगा। तो मुफ्त को, मुफ्ती को तो हम लोग मुफ्ती समझते हैं, मुफ्त के बेकीमत समझते हैं, लेकिन अल मुफ्ती युवक्का अनिल्लाह सुबहान व तआला, मुफ्ती अल्लाह की तरफ से दस्तखत करता है। हाफिज़ इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े आदमी है, उनकी किताब है इलामुल मुवक्किन 4 जिल्दों के अंदर, तो उसमें वो लिखता है अल मुफ्ती युवक्का अनिल्लाह सुबहान व तआला, कलम मुफ्ती का होता है, दस्तखत मुफ्ती करता है, लेकिन मुफ्ती कहता है कि हाँ ये जो हुक्म लगाया गया है, किताबों को देख करके, हदीसों को देख कर, कुरान पाक को देख करके जो हुक्म लगाया गया, जो मसला आपने पूछा वो मसला हलाल, हमने उसको हलाल करार दिया या हमने उसको हराम करार दिया। मैं दस्तखत कर रहा हूँ, इस दस्तखत को अल्लाह की जानिब से मैं कर रहा हूँ, अल्लाह का कायम मकाम बन करके मैं ये दस्तखत कर रहा हूँ। एक इस मुफ्ती को अल्लाह ने बड़ा मकाम दिया, दूसरा ये कि ये जो फ़कीर होते ना, भीख मांगने वाले फ़कीर, एक तो ये जो चरसी बरसी हमारे यहाँ होते हैं, लेकिन ये कि जो फ़कीर वाक़ेतन मुस्तहिक है, वो उस मुस्तहिक फ़कीर को जब आप कुछ देते हैं, तो वो फ़कीर ने जब अपने हाथ में दे दिया, तो समझो अल्लाह को अपने दे दिया, अल्लाह अकबर। और फ़कीरों की हैसियत हमारे निगाहों में क्या होती है, फ़कीरों को हम समझते क्या है? मेरे नबी ने फरमाया इकट्ठा करो, इकट्ठा करो, इकट्ठा करो, एक दिन आएगा आप भी समझ जाएंगे कि अब तबाही है, एक दिन ऐसा आएगा आप भी समझेंगे कि बर्बादी है, एक दिन आएगा आप भी समझ जाएंगे कि अब ये सूरज का निज़ाम चल नहीं पाएगा, और ये पहाड़ भी नहीं रहेंगे। उस वक़्त आप माल को लेकर के फिरते रहेंगे, क्योंकि आपने बहुत जमा किया है ना, आप उसको लेकर के फिरते रहेंगे, ला यजिदु मन यक़बलुहू, कोई बंदा आपको मिलेगा नहीं जो उसको कब्जा करे, जो आपसे कबूल करे। वो बंदा कहेगा दफन हो, दफा हो जा, परसू तरसू
महीने दो महीने पहले तुम्हारे दरों पे हम ठोकर खाते थे, हमें ज़रूरत थी, उस वक्त आपने दिया नहीं। अब दुनिया की तबाही है, तेरी तबाही है, मेरी तबाही है, आसमान भी तबाह, ज़मीन भी तबाह, पहाड़ भी तबाह, दरिया भी तबाह, अब हम आपसे कबूल नहीं करते। सुभान अल्लाह। يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم। आयतुल कुर्सी से पहली वाली आयत पढ़ते रहते। या अय्युहल लज़ीना आमनू अन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला बैउन फीही वला ख़ुल्लतुन वला शफ़ा वल काफिरून हुमुल ज़ालिमून। अल्लाह के बंदो अल्लाह के बंदों पर तरस खाओ, दे दो, खर्च करो। ऐसा उस दिन की आमद से पहले, आंखों के बंद होने से पहले, अल्लाह की बारगाह में हाजिर होने से पहले पहले कर लो जो कुछ आपको करना है, पहले कर लो। मिन कबल अयाति यौमुन ला बैउन फीह, उसके अंदर कोई तिजारत और कोई सौदागिरी नहीं होगी, वहाँ पर अदला बदला और वहाँ पर वटा सटा और वहाँ पर तबादला नहीं होगा कि आप अपने गुनाह किसी को दे दें और या पैसे दे करके उसकी नेकियाँ आप ले लें। ख़त्म सब कुछ। मिन कबल अन यातिया यौमुन ला बैउन फीह वला खुल्ला, वहाँ कोई दोस्ती भी काम नहीं आएगी। कोई हर एक आदमी अपने हर एक को अपनी फिक्र होगी, कोई दोस्त अपने अमल आपको नहीं देंगे। मिन कबल अन यातिया यौमुन ला बैउन फीह वला खुल्लतुन वला शफा, एक अनबिया है वो सिफारिश करेंगे, खुदा जिसको इजाज़त दे दे वो सिफारिश करेंगे। हर बंदा तेरी सिफारिश भी नहीं करेगा, पता नहीं कहाँ जा करके किस खड्डे में और जहन्नम के किस तबके के अंदर पड़ेगा। अल्लाह के बंदो पहले से खर्च करो। मेरे नबी ने अजीब मसला समझाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मिश्कात जिल्द अव्वल के अंदर एक हदीस है, हज़रत अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लअन यतसद्दक अलमरउ बिदिरहम क़ब्ल मौतिही, अपने मौत से पहले अगर आदमी एक दिरहम एक रुपए भी देता है ये बेहतर है कि सकरात के वक्त कैंसर ने जवाब दे दिया। आगा खान ने कहा कि अब कुछ भी नहीं, कोई भी सूरत नहीं। आगा खान के बाप को भी ताकत है, वो खुद भी जाएगा। और कितने आगा खाने कितने चले गए, ये भी जो मौजूद हैं वो भी चले जाएंगे। है मेरे नबी ने फरमाया कि अपनी ज़िंदगी में जब सही है तंदुरुस्त है इस मौके पर एक दिरहम अगर तू खर्च करता है ये बेहतर है 100 दिरहमों से, जब तू अपनी बीमारी में और मौत के वक्त बीमार पड़ा हुआ डॉक्टरों ने जवाब दे दिया कि कैंसर आखिरी स्टॉप पे है, शुगर आखिरी स्टॉप पे है, अब तू बचेगा नहीं, ये बीमारी इस किस्म के जगर तेरा ख़त्म हो चुका है, बीमारी इस किस्म की है फेफड़े तेरे ख़त्म हो चुके हैं, अब जालिम ने जमत बोध किया, अब कहते मौली साहब को दे दो, मदरसे में दे दो, और फ़िलहाल फ़कीर को दे दो, फ़िलहाल मिस्किन को दे दो, सवाब मिलेगा, इसका इनकार नहीं कर रहा। लेकिन मेरा नबी फरमाते हैं कि आप अपनी तंदुरुस्ती में अगर एक रुपए देंगे वो इस 100 रुपए से भी बेहतर है, एक दिरहम दे देंगे वो इससे बेहतर है। अब आपको पता भी है ना कि जाना है, और बाद हजरात हमारे ऐसे होते हैं कि यासीन पढ़ते वक्त मौली साहब यासीन पढ़ने के लिए जाता है, कहते मेरे माल में से इतना मौली साहब को दे देना, इतना तबलीगियों को दे देना, इतना फलां को दे देना, इतना मेरे रिश्तेदारों को देना, इतना फलां को दे। ओ पुत्र तू तो वैसे ही जा रहा है, अब ये माल तो तेरा रहा ही नहीं, ये माल तो आपका रहा नहीं। इसलिए फरमाया कि ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम अन्फिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, आप खर्च कर लो और दुनिया आपको गफलत में न डाले। और यह कि हलाकत से पहले और तबाही से पहले, बर्बादी से पहले, मौत से पहले आप खर्च कर लो, मौत से पहले खर्च कर लो। और क्या है ये होगा कि आप जो खर्च करेंगे, खर्च करने वाले कभी फ़कीर नहीं होंगे, न करने वाले कभी अमीर नहीं होंगे। बात ख़त्म। खर्च करने वाले कभी फकीर नहीं होगी। फकीरी अमीरी का ताल्लुक माल से है नहीं। बदबख्ती तो यह है, ये जो हमारा वो है ना बलूचिस्तान वाला मेरे तरह मजाक करता है नवाब रईसानी, मैंने उसका एक जुमला सुना, मुझे बड़ा मजा आया।
उसको किसी ने कहा सहाफ़ियों ने कि आपके पास प्रॉपर्टी कितनी है, जायदाद आपके पास कितनी है। उसने कहा बहुत कुछ है, अल्लाह ने बहुत कुछ दिया। कहा कि नहीं बताएं, करोड़ों की मकदार में है या अरबों की मकदार में है या खरबों की मकदार में है। उसने कहा कि लानत हो तेरी समझ पर कि तू करोड़ों को अरबों को माल समझता है, इसी को दौलत समझता है। दौलत कहते अखलाक को, दौलत कहते खुदा से डर को। आया बड़ी प्यारी बात की। उसने कहा लानत हो तेरी समझ पर कि क्या समझ लेकर के तू मालदार इसको समझता है। मालदार वो है, एक आदमी एक लूसी के पास माल है, खुदा का बागी है और अल्लाह की नाफरमानी में सारा माल शराब नोशी में, शराब नोशों की मदद में, बागियों के खुदा के बागियों के मदद में, तो ये तो कंगला है। आपके पाकिस्तान के कितने बड़े मालदार हैं, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, आप भी जानते मैं भी जानता, भेंडी पर गुजारा है। अब खुदा को समझो। और सादी दाल पे गुजारा है, सादी दाल पे गुजारा है। कभी आपने सोचा है या नहीं सोचा है, इस बात को नहीं सोचा कि उसके मुलाजिम बलोच, उसके मुलाजिम पठान वो मुर्गा बिरयानी टिक्के खाएं और सेठ साहब इस तरीके पर बतख की तरह लगा हुआ है और उसके अल्लाह का भला करें। सेठ साहब सादी सी दाल, उसके अंदर घी भी नहीं है, उसमें नमक भी नहीं है, उसमें मसाला भी नहीं है, ऐसी दाल है कि माशाल्लाह उसमें इंसान को अपनी शक्ल भी नज़र आती है और डबल रोटी, सादी किस्म की डबल रोटी, और सेठ साहब के बंगले के अंदर कुत्ता भी बंधा हुआ है, दो मुलाजिम उस कुत्ते के लिए, कुत्ते के लिए डबल रोटी को तह करके उसको मुरब्बा लगा करके कुत्ते को खिलाता है। अब तू खुदा को कब समझेगा जो पठान तेरे चौकीदार को भी खिला रहा, उस तेरे चौकीदार ड्राइवर को भी खिला रहा और तेरे मुलाजिमों को भी खिला रहा और तेरे कुत्ते को तुझसे था। ओ बदबख्त, जो तू खा रहा ये तो कुत्ते को खिलाना चाहिए था, जो कुत्ता खा रहा वो तू खाता, लेकिन देख तू किस जगह पर जाकर के पहुंचा। आखिर तू खुदा को समझेगा कब, जो कुत्ता खा रहा वो तेरा तेरा खाना खा रहा और जो तू खा रहा वो कुत्ते वाला खा रहा। मालदार है, इतनी प्रॉपर्टी है, इतनी प्रॉपर्टी है, इतनी प्रॉपर्टी है, इतनी इसकी जायदाद है, इतनी इसकी जायदाद। कल मुझे एक मौलवी साहब मिला, मैंने हमारे शागिर्द उसने, और पिछले साल भी एक मौलवी साहब मिला और कल भी मिला, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इतना प्यारा लग रहा है, इतना प्यारा लग रहा है। कहने लगे कि उस्ताद जी शादी की है, दो बच्चे भी हैं और अल्लाह आपका भला करिए है कि 4000 मेरी तनख्वाह। ये हम लोग जो कराची लोग, कराची वाले मौलवी होते ना, कराची वाले मोहतमिम, कराची वाले मोहतमिम, उनके तो माशाल्लाह 10-12 हज़ार एक सालन पे लगता और मदरसे का पैसे जब हमारे पास आता है तो जो भी आता है तो माल गैर दिले बेरहम, दूसरों का माल उसको उठा करके हम लोग इस तरह खर्च करते। अपना खर्च कर पुत्र, अपना खर्च कर, 4000 में कैसे गुजारा होता है। कहते कि मस्जिद की कमेटी है हजरत, वो बिल वो दे रहे हैं, मस्जिद की कमेटी बिल वो दे रहे हैं, बिजली के पानी के बिल दे रहे हैं, और उधर से कोई ये है कि अल्लाह को सालन किसी ने भेज दिया, उधर से किसी ने जोड़ा कपड़ा दे दिया, उधर से किसी ने आकर के 200 रुपये दे दिया, किसी ने 500 रुपये दे दिया। कर्ज़दार नहीं हूँ, कोई कर्ज़दार नहीं हूँ, अल्लाह पाक चला रहा है, समझे। और हमारे बड़े बड़े हजरात हैं, समझे, बड़े बड़े हजरात बहुत कर्ज़दार हैं, फजल रहमान भी कर्ज़दार है, हाजी नवाज शरीफ भी कर्ज़दार है, हाजी इमरान खान भी कर्ज़दार है, और हाजी अल्लाह आपका भला करे क्या है, हमारे जरदारी भाई, ये सारे के सारे कर्ज़दार हैं। और इतने गरीब हैं, इतने गरीब हैं कि आप ये देखें कि गुर्बत की हद देखें कि जरदारी गरीब के पास इतना पैसा नहीं है कि वो शादी करे। कब से बेनज़ीर की अल्लाह मगफ़रत फरमाए, अल्लाह ताला मोहतरम बेनज़ीर की मगफ़रत फरमाए, कब से उसका इंतकाल हो चुका है, शादी करने के पैसे नहीं है। मैंने एक शादी की 7000 में, दूसरी शादी की 4000 में, तीसरी की 10000 में, ये 22000 में तीन शादियां की। आप समझ रहे, मेरा एक दोस्त था कि मैं जब जामे फारूकी में पढ़ाता था, जामे फारूकी में मुफ्ती निज़ामुद्दीन की तनख्वाह भी 1100-1200 तनख्वाह थी, मैं चूंकि मुदर्रिस था
800 मेरी तदरीस के और मैं इमाम था वहाँ के, चूँकि उसमें 400 मेरे वो 1200 और मैंने PhD की, अपने असातिज़ा थे 50-60 असातिज़ा थे, हज़रत आदिल शहीद रहमतुल्लाह अलैह शेखुल हदीस मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब के बेटे, उसने भी PhD की, मुफ्ती निज़ामुद्दीन ने भी PhD की, उस वक्त मुफ्ती निज़ामुद्दीन बिनोरी टाउन में नहीं थे, वहाँ पर थे। तो जिन लोगों ने PhD की तो हज़रत अकदस ने फरमाया, उस वक्त खैर पैसे की कीमत भी थी, तो हज़रत अकदस ने फरमाया कि जिन्होंने PhD की है, मुफ्ती निज़ामुद्दीन ने 20 दिन में PhD की, 21 दिन में। अहवाल शुयूख है बुखारी, इमाम बुखारी के असातिज़ा के नाम पर किताब, 700 सफ़ात की किताब, कितने दिन में? 21 दिन में। आदिल साहब ने भी 2-2.5 महीने में, मैंने 2 महीने में PhD की। तो हज़रत ने फरमाया कि एजाजी तौर पर इन हज़रात को, एजाजी तौर पर इन हज़रात को अल्लाह आपको भला करिए कि क्या है, 200-200 आप इनको एजाजी तौर पर दे दें। तो 200-200 हम लोगों की तनख्वाहें होती थी, इसी पर अल्लाह आपका भला करे यह सारा सिलसिला हमारा गुजारा होता था। लेकिन मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि शादी की, बच्चे भी हैं, अल्लाह आपका भला करे। बेनज़ीर मरहूम, वो शायद साल दो साल मुझसे उम्र में बड़ी थी, मौलाना फजल रहमान 3-4 साल शायद मुझसे, और हमारे भाई, हमारे बहनोई हज़रत भाई अल्ताफ हुसैन साहब, वो भी हमसे 3-4 साल, वो चूँकि हमारे बहनोई है वो भी हमसे बड़े हैं, इमरान खान भी मेरे सर के ताज हैं। लेकिन कितने गरीब लोग हैं ये, आप यकीन करें अल्लाह जानता कि ये मुस्तहिक ज़कात है। गुर्बत इनकी आप देखें कि गुर्बत कब से, मोहतरम बेनज़ीर कब से अल्लाह को प्यारी हो गई और कब से वो चली गई। और नवाज शरीफ भी गरीब इसी तरीके पर है, और अभी एक वज़ीर बनेगा वो उस गरीब को ब्लड के सर हैं, बाकायदा उसका खून बदला जाता है। मलिक रियाज को आप देखें, वो भी कैंसर के मरीज़ हैं, मलिक रियाज के तो कैंसर के मरीज़ हैं, और बेटा एक है, एक बेटा है, और वो इतने टेंशन है, पूरी दुनिया की दौलत उसके पास है, लेकिन क्या दौलत, पाकिस्तानी खाने भी उनके लिए हराम है, बाहर से उसके लिए पानी भी आता है, ख़ास किस्म का खाना उसके लिए बाहर से आता है। ये मिसाल मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, ये मिसाल अल्लाह आपका भला करे आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ। और हमारे 2 तालिबिल्म इधर से फारिग हो गए, मेरे यहाँ से फारिग हो गए, और एक भाई हज़रत अकदस शेखुल इस्लाम मौलाना तकी साहब के मदरसे से फारिग हो गए, 3 भाई 1 साल में फारिग हो गए, 22 भाई थे और 16 बहनें थी, 22 भाई ऐसे कदावर खूबसूरत किस्म के, सुभान अल्लाह, ऐसे कदावर खूबसूरत किस्म के भाई, 22 भाई और 16 बहनें, तो ये 36 हो गई, तो 36-37 तक इनकी तादाद। और उनका वाली साहब जब हमारे जलसा हो गया, ये साल नहीं, इससे पिछले साल पे जब जलसा हो गया वाली साहब उनका इधर आ गया, तो वाली साहब माशाल्लाह हमसे भी ज़्यादा तकड़ा था। मैंने कहा अल्लाह का वास्ते क्या खाते हो, ये 36-40 तक जो पहुँचे क्या खाते हो। और अपने असातिज़ा चूँकि मैं मजाक की, मैंने कहा बदबख्त हो, इससे दम कराओ अपने ऊपर, इससे दम कराओ। और जब मैं कोयटा गया, अभी मैं कोयटा गया, सुभान अल्लाह, वो खूबसूरत वो नौजवान वो कद्दावर आ गए, कहते उस्ताद जी करोड़ों के मदरसे हमने खुद अपने पैसे से बनाया, आपकी दुआओं से उस्ताद जी कुरान पढ़ा रहे, हदीस पढ़ा रहे। मालदार तो ये लोग हैं ना, मालदार तो ये लोग हैं, और ये हमारे हजरात, हमारे हजरात, अल्लाह ताला इनकी दस्तगीरी फरमाए, अल्लाह की मदद फरमाए, बहुत गरीब किस्म के लोग हैं, बहुत गरीब लोग हैं, अल्लाह हर तरह से इनकी मदद फरमाए बहुत। ये जो यतीमों के बारे में आता है, ये बेहतरीन यतीम है कि यतीम को कुछ दे दो, समझे, और बेवगाम पर खर्च करो, इनसे बड़ा बेवा भी कोई नहीं है, समझे, जितना भी आप खर्च करें इन बेवगाम को दे दें। मेरे नबी ने फरमाया, मिश्कात में हदीस है, फरमाया कि सुबह को एक फरिश्ते कहते हैं अल्लाह खर्च करने वाले को दे दें और दें, अल्लाहुम्मा आते मुनफिकन खलफा, खर्च करने वाले को उसका इवज दे दे, जितना खर्च करता है इवज दे दे और दे और दे, अल्लाहुम्मा आते मुमसिकन तलफा, और जो माल दबा करके स्टॉक करके रखता खुदाया उसको नुकसान से दो चार कर दे, अल्लाह परेशानियों से और नुकसानात के हवाले उसको कर दे, अल्लाह घाटे के हवाले उसको कर दे, वो घाटे में रहेगा। देखने में एक आदमी मोटा है, एक आदमी मोटा बीमार है, फूला हुआ, आप समझते कि माशाल्लाह ताकत, अरे अंदर से बीमार है, वो फूला हुआ, आप समझते कि सेहतमंद है, ताकतवर है, वो फूला हुआ है, मालदार इस तरह फूला हुआ है, लेकिन खुदा के रास्ते में देता नहीं, उस जैसा बीमार भी कोई नहीं। मोटे को देख करके आप सेहतमंद समझते क्या, मोटा आदमी सेहतमंद है, वो तो तबाह है,
वो तो अंदर से तबाह है। और इस बात को समझ लेना, इस बात को समझ लेना, देखिए गिलास में मैं शरबत बनाता हूँ, गिलास में मैं शरबत बनाता हूँ और शरबत रूही अफजा भी है और उसके अंदर शक्कर भी है, लीमू भी है, उसमें बर्फ़ भी है और अल्लाह आपका भला करिए कि क्या है और भी कई चीज़ें उसमें डाल देता हूँ, बेहतरीन शरबत बनाए गिलास है या जग के अंदर मैं बनाता हूँ, उस जग के अंदर एक कतरा पेशाब का डालता हूँ, तो अब बताओ ये शरबत है या पेशाब है? पठान कहते शरबत है। इसको खुदा ही समझा दे, इसको खुदा ही समझा दे, पूरा जग आपने बनाया, बेहतरीन किस्म की शरबत बनाए, एक कतरा पेशाब का डाला, तो अब इसका हुक्म शरबत का या पेशाब का? इस पेशाब के कतरे ने उसको ख़त्म कर दिया। याद रख लेना, आपके माल के 39 हिस्से आपके हैं, 40वां हिस्सा अल्लाह का है, 40वां हिस्सा फकीरों का है, 40वां हिस्सा मिस्कीनों का है, वो आप पर हराम है, 39 हिस्से आपके लिए हलाल है, 39 हिस्से आपके लिए हलाल है, 40वां हिस्सा फकीरों का है, अल्लाह का है, वो आपके लिए हराम है। साल गुजरने के बाद आप दे नहीं रहे, उस 40वें को भी 39 हिस्से के साथ मिलाया, अब ये पूरे माल आपके लिए गोया कि इसी तरह नुकसान का बाइस बनेगा, इसका गोया के दर्जा इसी हराम का है। मैं हराम तो नहीं कह रहा, लेकिन ये जैसे कि एक कतरे ने, इस कतरे ने ये कर दिया कि पूरे जग को लेकर के डूबा, सबको उसने गंदा बना दिया। जकात का ये हिस्सा जो फकीरों का आप नहीं दे रहे, आपके पूरे माल को इंशाल्लाह, इसलिए कह रहा हूं कि मेरे नबी का वादा है, खुदा का वादा है, ये हिस्सा इंशाल्लाह आपके माल को लेकर के डूबेगा और तू खुद डूबेगा। मुझे आपसे क्या दुश्मनी है? मुझे दुश्मनी आपसे क्या है? आप तो मेरे सर के ताज हैं, मुसलमान सर के ताज हैं, और मौलवी साहबों ने तो मशहूर कर दिया कि मौलवी पर जकात ही नहीं है। मौलवी जितना भी मालदार हो उस पर जकात नहीं है। यह भी एक अजीब सा मसला है, अजीब सा मसला है। इस वक्त 1,20,000, 1,10,000 अगर आपके पास 52.5 तोला सोना है, या यह कि चांदी है 52.5 तोला चांदी, 7.5 तोला सोना, या यह कि अल्लाह को माल तिजारत जिसकी कीमत चांदी की कीमत को पहुंचती है, पैसे है या पैसे आपके पास या कुछ नहीं है, कुछ पैसे है, कुछ चांदी है, कुछ सोना है, कुछ माल तिजारत है, इनकी कीमत लगा करके आपके साल के इब्तिदा में जब से ये चीज़ प्रॉपर्टी आपके पास आ जाती है, और उस वक्त ये 1,20,000 से जायद के जो आपकी आम हाजत असली की नहीं है, साल गुजरने के बाद, साल गुजरने के बाद ज़कात आप पर वाजिब है, साल गुजरने के बाद ज़कात आप पर वाजिब है, ज़कात अदा करेंगे, ज़कात अदा करेंगे इंशाल्लाह राहत और सुकून आपको हासिल होगी। खुदा के बंदों की हाथ बटाएंगे तो इंशाल्लाह राहत और सुकून आपको हासिल होगी, और नहीं तो फिर इस बात को भी समझ लेना, इस बात को भी समझ लेना। मैंने कई दफ़ा पहले भी अर्ज़ किया है, ये जो फ़कीर लोग हैं ना, ये फ़कीर लोग, मिस्कीन लोग, ये एक तो आम भिखारी हैं, भीख मांगते हैं, उनको हमारे मुफ्ती दारुलूम बिनोल टाउन फारूकिया हम लोग कहते हैं उनको न दो, लेकिन यह है कि हमारे हजरत को देखा मुफ्ती निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह अकबर, अल्लाह के नाम पे कुछ तो दे दो। मुफ्ती निज़ामुद्दीन ने 5 रुपये दे दिया सफ़र में, अल्लाह के नाम पे दे दो, रुपए दे दिए, उस वक्त रुपए भी बड़ी चीज़ है, अल्लाह के नाम पे दे दो, 10 रुपये दे दिए। मैंने अर्ज़ किया कि हज़रत बिनोरी टाउन का फतवा भी है, दारुलूम का भी फतवा है, जामे फारूकिया का भी फतवा है कि हज़रत जी इनको देना ठीक नहीं है, इनको देना ठीक नहीं है, अब कैसे दे रहे हैं? अल्लाह अल्लाह, बड़े लोग बड़े होते हैं। फरमाया कि मौली मंजूर, मौली मंजूर, देखो मुझ पे लाइन लगी, आपसे कोई मांग भी नहीं रहा। और फरमाया कि एक फतवा है, फतवा यह कि जकात का पैसा आप इनको न दें, बाकी वो किसके नाम पे मांग रहा है? अल्लाह के नाम पे मांग रहा है। मुझे निज़ामुद्दीन को शर्म आती है कि इसको खाली वापस कर दूं, मैं इसका लिहाज नहीं करता, मैं उसका लिहाज करता हूं, नाम तो उसका लेता है। फरमाया मुझे मुफ्ती निज़ामुद्दीन को, तो कभी साथ में हजरत अकदस मौलाना ज़ैब साहब है, कभी मौलाना आदिल साहब साथ हैं, कभी मौली मंजूर साथ हैं, कभी कोई और आलिम साथ हैं। हम मुफ्ती साहब अपने पैसे ख़त्म करके कहते हैं दे दो, आपके पास खुला है, दे दो दे दो। कहीं किसी जगह किसी सफ़र में होटल पे बैठ गए, ओ फ़कीरों की भिखारियों की लाइन लगती थी, उनको पता एक जब मांगता इशारा करता है दूसरों को कि चलो उसको मिल गया, तीसरा, इस तरीके पर लाइन लगती थी मुफ्ती साहब पर, और मुफ्ती साहब के अपने पैसे ख़त्म होते फिर कहे आप दे दो, आप दे दो, साथियों से लेकर के देते। तो मैंने भी छेड़छाड़ कर दी, मैंने कहा हजरत ये आप तो नाजायज कर रहे हैं। फरमाया कि खामोश रहो, आपके मुफ्तियों को क्या पता है, जकात जो है ना, ये जो पेशा है जिनका,
मुस्तकिल जिनका पेशा है, जिनकी कमाई है, इनको आप न दें, लेकिन यह है कि फरमाया कि ताहम नफली सदकात आप उनको दे सकते हैं। मैं अल्लाह का नाम लेकर के मैं ज़कात नहीं दे रहा हूँ, अल्लाह का नाम जब लेकर के, इसलिए मुझे मुफ्ती निज़ामुद्दीन को शर्म आती है कि नाम किसका उसने लिया, किसका नाम लिया। आपको पता भी है कि कभी इस तरीके पर होगा कि ये चर्सी भी बज़ाहिर लगता है, फरमाया अल्लाह के नाम पर मांग रहा है उसको दे दो, अल्लाह के नाम पे मांग रहा है उसको दे दो। मेरे साथी इस बात को समझ ले, जिस खुदा ने आपको मालदार बनाया आप अकलमंद भी नहीं है, जिसने आपको मालदार बनाया आप तालीम याफ्ता भी नहीं है, जिसने आपको मालदार बनाया आपकी इतनी मेहनत भी नहीं है, आपको मालदार बनाए आप इतनी भाग दौड़ भी नहीं है, लेकिन एक आदमी तालीम आपसे अच्छी तालीम रखता है, आपसे ज़्यादा अकल भी रखता है, आपसे ज़्यादा तजर्बे भी रखता है, आपसे ज़्यादा मेहनत भी कर रहा, लेकिन धड़ाधड़ आपके पास पैसा आता है उसके पास नहीं आता। सोच तो लो, तेरी तालीम इतनी नहीं इसकी तालीम ज़्यादा है, तेरी समझ इतनी नहीं है जितनी इसकी समझ, तेरी मेहनत इतनी है जितनी इसकी, लेकिन तेरे पास धड़ाधड़ माल आ रहा उसके पास नहीं आ रहा। देख तो लो, और अगर नाराज़ ना हो, पाकिस्तान में या हिंदुस्तान में पूरी दुनिया के अंदर मालदार लोग, बाज़ मालदार मैंने ऐसे देखा है, मैं जानता हूँ बाज़ बलोचों को, बाज़ पठानों को, अपने भाई सिंधियों को जानता हूँ, है ओ उसको कोई पता नहीं है कि मेरी ट्रकें कितनी है, उसको पता नहीं है कि पेट्रोल पंप कितने हैं, उसको पता नहीं है कि मेरी दुकानें कितने, मजदूर लगे दो तीन मुंशी लिखते रहते हैं, पूरे खानदान के खानदान है उसके, इतना पैसा तोबा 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 इतना पैसा, लेकिन उससे पूछते हैं सरकार, वो अल्हम्दुलिल्लाह अपना दस्तखत करना भी नहीं जानता, कहते हैं कि आपका नाम क्या है, यानी तमीज देखो सेठ साहब का, कि 70 साल 80 साल 90 साल हो गए अरबों के मालिक हैं, समझे, तई नाम के चीयूशी, हाँ इस तक नुम सुधी ये, इस तक नुम सुधी ये, तातवायम आपसे कह रहा हूँ इस तक नुम सुधी ये सकम नुम के, मेरे नाम को क्या करा, ये तमीज़ है, खुदा की कसम दुनिया का मालदार है, दुनिया के मालदार किस्म के लोग हैं दुनिया। सोचा है कि आपने कभी सोचा है कभी आपने कि क्या है कि इस किस्म के हाजल तरकल अवहम हरतन, ये वो खुदा है कि जिसने अकलों को हैरान करके छोड़ा है, वसजर अलालिम नहरीर जिंदगी का, मौलवी को भी जिंदगी बना देता है, मौलवी भी कहता है कि मैं कमाल का आदमी हूँ, कुरान का हाफिज हूँ, कारी हूँ, आलिम हूँ, मुफसर हूँ, फलाना फलाना, मेरे पास ये नहीं है उसके पास है, तो बाबा तकसीम तेरी नहीं है, नहन कसम ना बेन मीशत फिल हयात दुनिया, हमने ये तकसीम हमने किया है, वरफाना बाज़ फोकबाजन, बाज़ को मालदार बनाया बाज़ को कम बनाया, और मेरी मर्जी है, हम क्या कर सकते हैं, वो आसमान वाली की मर्जी है, आसमान वाला कहता है कि यहूदी के कर्जदार मेरा नबी मोहम्मद भी कर्जदार है। ये फलसफा मौली मंजूर के समझ में नहीं आ रहा, आपके समझ में आया या ना है, यहूदी के कर्जदार हैं और कर्जा लेकर के अबू हुरैरा नबी को दे रहा है, और कहने वाले ने कहा अबू हुरैरा जैसे तू गुलाम था वापस तुझे लौटाएंगे हम गुलामी की तरफ, वापस आपको गुलामी की तरफ लौटाएंगे, कर्जा दे दो, मुझे नबी ने मामूर किया था कि कुछ दिनों में मैंने कर्जा हजरत के लिए दिया, और ऐन मौके पर वो पेमेंट नहीं कर सके, ऐन मौके पर कर्ज की अदायगी नहीं हो पा रही है, जब नहीं हो पा रही है तो कहने वाला कहता कि दिया हमने आपको अबू हुरैरा, तुझे उस ख्वारी और जिल्लत वाली जिंदगी की तरफ तुझे लौटाऊंगा, मेरे पैसे वापस कर, इतना पैसा बनता है, फलाने चीज आपने लिए फलाने लिए। अबू हुरैरा कहते कि मैंने ईशा के बाद अपने सामान समेट लिए, थोड़े मोड़े मेरे पास है, कोई मुझे भागना है, इसलिए कि कर्ज तो मैंने लिए, कर्जा मैंने लिए, मुझे भागना है, मैंने नबी को कहा कि हजरत मैं तो हिजरत करके कहीं भाग जाऊंगा, अपने आप को निकालूंगा, मेरी खाल उतारेंगे ये लोग, जिसका हक है मैं उनको क्या जवाब दे दूं। फरमाया कि फिक्र नहीं करो, फरमाया कि अल्लाह आपका भला करे। हो गया थोड़ी देर के बाद, घंटा दो घंटे के बाद आ गया कोई 3-4 ऊँटों पर सामान लाया, फरमाया अबू हुरैरा जाओ जाओ इसको उतार दो, जो कर्ज ख्वाह है वो मेरे लिए गिफ्ट में लाया, कर्ज ख्वाहों को कर्जदार दे दो, बाकी जो कुछ बचे अपने घर के लिए थोड़ा सा इसको रख लो, फकीरों में मिस्किनों में तकसीम कर दो। सुभान अल्लाह, टाइम ही नहीं गुजरा। तो ये फलसफा तो किसी की समझ में यह नहीं आ रहा, खुदा हिंदुओं को औलाद दर्जनों के दर्जन दे रहा, नबी को औलाद ही नहीं है, मोहम्मद रसूलल्लाह को तो है, लेकिन ज़करिया अलैहिस्सलाम की बात कर रहा हूँ कि 100 साल उसको, तो ये 100 साल गुजरा, 100 साल के बाद रुला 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 करके फिर हज़रत यहया अलैहिस्सलाम उसको दे दिए।
जिस खुदा ने आपको मालदार बनाया वही खुदा इशारों में आपको फकीर भी बना सकता है। जिसने आपको तंदुरुस्त बनाया वही मिनटों के अंदर आपको बीमार बना सकता है। जिसने आपको तंदुरुस्त बनाया, ताकतवर बनाया, वो दो मिनट में, डेढ़ मिनट नहीं, एक मिनट नहीं लगेगा, वो तुझे फालिज के हवाले कर देगा, वो तेरे आज़ा को शल करेंगे। इसलिए दोस्तों से गुजारिश है, ये जो फ़कीर जो आपके सामने से गुजरते उसको पता है कि ये मालदार आदमी, उसको पता है कि ये प्रॉपर्टी जायदाद के, कुछ ना कुछ इन दिनों में दिया करो। अब रमज़ान भी आ रहा, वैसे भी हमारे बाद पठान और बलोच सिंधी वो शाबान में इन महीनों के अंदर ये है कि हालांकि उसूल ये है कि जिस दिन से आपके पास निसाब आ गया ये है मुहर्रम टू मुहर्रम, आपका साल पूरा हो गया। यह है कि रमज़ान टू रमज़ान, रमज़ान में अगर आपके पास माल आ गया तो अगले रमज़ान तक आपका साल पूरा हो गया, उसमें एक दिन की भी ताखीर की आपको इजाज़त नहीं है। लेकिन आप अल्लाह का भला करिए कि ताखीर करेंगे, आप अगर ताखीर करेंगे, मसलन ज़कात आपका रमज़ान टू रमज़ान पे साल आपका पूरा हो गया, आप कहते हैं नहीं रमज़ान में मैं नहीं दे रहा हूँ, अगले महीने में दे दूँगा, एक महीने ताखीर करते, दो महीने, और इसी दौरान आप मर गए, जूते स्पेशल किस्म के पड़ेंगे, ऐसे जूते पड़ेंगे तो तारिक के फ़र्ज़ है कि तूने फ़र्ज़ को तर्क कर लिया। और वो फ़कीर जब गुजरते हैं ना, वो फ़कीर जब गुजरते हैं तो गुजरते हुए उनकी निगाह आप पर भी पड़ती है, आपके बच्चों पर भी पड़ती है, आपके कर रो फर पर उनकी निगाह पड़ती है, आपकी गाड़ियों पर उनकी निगाह पड़ती है, तो क्या बात है। खुदा की कसम वो इतना बेचैन नहीं है जितना तू इस पिजारो गाड़ी के अंदर और इस पराड़ो गाड़ी के अंदर जिस तरह तू बेचैन है वो बेचैन नहीं है। तो देख ये उसकी वही दुआएं हैं। जी हां, अपने बड़ों को देखा तो नहीं, देखो इनकी बेचैनी का अंदाजा, कि उनको नींद नहीं आती, शराब की बोतल आखिर वो भी समझता है मुसलमान है कि शराब हराम है, लेकिन नींद नहीं आ रही है और वो शराब की बोतल और इतनी गोलियां लेता है, खुदा की नाराजगी और क्या होगी। तो देख के वो फकीर तो मजे से खराटे लेकर के, दाल मिले या न मिले, रोकी सूखी मिले या न मिले, खराटे लेकर के सो रहा, और तू खराटे ने तू खर बन गया कि तुझे नींद ही नहीं आ रही है। बगैर शराब की बोतल के, बगैर गोलियों के आपको नींद नहीं आ रही। मेरे पास एक मौलवी साहब आ गए, खरबपति मौलवी आ गया, कहने लगे कि मैं बेचैन हूँ, मैं खुदकुशी पे तैयार हूँ, मुझे यहाँ रखो, मैं सबक पढ़ाता हूँ, मुझे यहाँ रखो। मैंने कहा एक कमेटी असातिज़ा नाज़िम तालीमात दीगर हज़रात मशवरा करेंगे, मैं आपको रख नहीं सकता। कह मैंने ख्वाब में देखा है आपको, ख्वाब में। मैंने कहा अल्लाह आपको जज़ा कर दे, आपके लिए दुआ करूँगा। पता चल गया मौली साहब अरबपति, खुदा की कसम इतना काबिल आदमी, उसने शुरू कर दिया हीरोइन पीना। ये टेंशन है हीरोइन पीना, और पुलों के नीचे, जैसे कि ये हीरोइनची होते हैं ना पुलों के नीचे, इसी तरीके पर वो पुलों में जाकर के अल्लाह का भला करें, वहीं पर गटरों के, उसके सैकड़ों उलमा शागिर्द उसके उलमा दौड़ रहे हैं। उस्ताद जी पता नहीं किस पुल के नीचे, कभी शेरशाह के पास है, कभी कहाँ पर है, कभी कहाँ पर है, कभी कहाँ पर है। मुझे तरस आ गया, अल्लाह इतना बड़ा आलिम, ये वो खुदा है। मैंने अपने पुलिस वालों को और अपने गनमैनों को भेजा, तलाश करो। पुलिस वाले भी भेज दिए, गनमैन में भेजे, जा करके उसको किसी गटर के पास पड़ा हुआ बेहोश था, वहाँ से उठा करके ये जो मंबल उलूम, जो जहाँ में चर्सी यूरोची नशा वालों को, जिनको ये पढ़ाते, इंजेक्शन लगाते, दवाई देते, कैद में रखते, जंजीरों में रखते, फिर 6 महीने में 7 महीने में उनका इलाज करते, फिर वो मुश्किल से अल्लाह का भला करे ठीक हो जाते हैं। तो इस तरीके पर उनको वहाँ पर रखा, वो भी हमारे शागिर्द हैं, और वो ठीक हो गया। ठीक होने के बाद फिर जैसे उन्होंने कहा कि मैं दुआ करूँगा मौली मंजूर के लिए, जैसे वहाँ से निकला फिर वापस हीरोची शुरू कर दी। इसलिए मेरे भाई, जिस खालिक ने आपको मालिक बनाया ना, आपको मालदार बनाया, वही खालिक इशारों के अंदर आपको फकीर भी बना सकता है। इसलिए रमज़ान का महीना आ रहा है, रमज़ान से पहले आपके रिश्तेदार, आपके अजीज़, आपके पड़ोसी, आपके महल्ले वाले वो ज़्यादा हकदार हैं। अल्लाह से डरा करें, अपनी औलाद पर, अपने मुल्क पर, इस पर रहम करें। इसलिए ज़कात एक फ़रीज़ है, आपने देना है। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। वाखिर दुआ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।